मैं ना आपकी परफेक्ट भक्त नहीं हूँ। कभी पूजा कर लेती हूँ, कभी नहीं। कभी आपका नाम लेकर रोती हूँ तो कभी पूरी दुनिया में उलझ जाती हूँ। शायद इसलिए आप मुझसे नाराज होंगे ना। अगर मैं सिर्फ परफेक्ट लोगों से प्यार करता तो फिर इस दुनिया में मेरा होता ही कौन। तुम गिरती हो, उलझती हो, फिर भी हर दर्द में मुझे ढूंढती हो। बस यही रिश्ता काफी है मेरे लिए। तुम्हारी छोटी सी श्रद्धा भी किसी की बड़ी पूजा से कम नहीं, क्योंकि मैं शब्द नहीं, दिल देखता हूं।